हाय दोस्तों, ये मेरे पास इंडक्शन कुकर आया हुआ है। इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये इसका फ़ैन कभी चलता है कभी नहीं चलता है, आवाज़ आती है फ़ैन में से। मैं भी आपको चालू करके दिखाता हूँ, देखिए। अभी मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाता हूँ, जो आवाज़ आ रही है ये देखिए। इसका फ़ैन जाम हुआ है, थोड़ा सा स्लो ही चल रहा है। मैं ये फ़ैन चेंज करूँगा। मेरे पास एक पुराना इंडक्शन का पड़ा हुआ है। देखिए दोस्तों, ये हो चुका है। इसमें से कोई आवाज़ नहीं आ रही है। परफेक्ट वर्क कर रहा है। कोई आवाज़ नहीं आ रही है, सिर्फ फैन के घूमने की आवाज़ आ रही है। इससे आनी चाहिए। अभी बहुत से लोग बोलेंगे कि भाई आपके पास फ़ैन था, आपने डाल दिया, हम क्या करेंगे। तो मैं बताता हूँ आपको फ़ैन कैसे रिपेयर करना है। ये टेप हटाना है हमें, और फिर उसके ऊपर कैप होगा वो हटाना है। आप इसमें एक वाइट कलर का एक वॉशर टाइप एक लॉक दिख रहा होगा, इसे हमें हटाना है। एक साइड में कट होता है उसके, मैंने हटा दिया। सॉरी, मैं हटाते हुए दिखा नहीं सका क्योंकि मैं या तो फिर कैमरा हैंडल करता या फिर इसे निकालता। आप पूछेंगे कि मैंने इसे कैसे वॉश किया, तो फिर मैं बोलूँगा कि भाई मैंने पानी से वॉश किया। देखिए, पानी जब तक है तब तक प्रॉब्लम है, जब पानी सूख गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और फिर मैंने इसमें ऑयल छोड़ा है। ये जो ऑयल है ये मैंने छोड़ा है नोवेल कंपनी, जो सिलाई मशीन में जो ऑयल देती है, मैंने बस वही ऑयल यूज़ किया है क्योंकि वो ज़्यादा गाढ़ा नहीं होता है। ये मैंने इसको लॉक बिठा दिया है जुगाड़ से, क्योंकि मेरे पास ट्वीज़र नहीं था। अब मैं इसके ऊपर ये कैप बिठाऊंगा ब्लैक कलर का। और अभी हमारा रेडी हो चुका है। चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, और घंटे को बजाना मत भूलना। थैंक यू।